सर्दी खांसी और जुखाम से हैं परेशान तो अपनाएं ये घरेलू नुस्खे। सर्दी जुखाम में रामबाण है ये दादी माँ के घरेलू नुस्खे। शहद, नींबू और इलायची का मिश्रण। आधा चम्मच शहद में 1 चुटकी इलायची पाउडर और कुछ बूंद नींबू के रस की बूंदें डालिए। इस सिरप का दिन में 2 बार सेवन करें। आपको खांसी जुखाम से राहत मिलेगी। जितना हो सके गर्म पानी पिए। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप सुधार महसूस करेंगे। हल्दी वाला दूध जुखाम में काफी फायदेमंद होता है क्योंकि हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो कीटाणुओं से हमारी रक्षा करते हैं। रात को सोने से पहले इसे पीने से तेजी से आराम पहुंचता है। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं जो कि इन्फेक्शन से लड़ती हैं। इसकी एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज सर्दी, खांसी और जुखाम के लक्षणों में आराम पहुंचाती हैं। गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से खांसी जुखाम के दौरान काफी राहत मिलती है। इससे गले को राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह काफी पुराना नुस्खा है। ब्रेंडी तो पहले ही शरीर गर्म करने के लिए जानी जाती है। इसके साथ शहद मिक्स करने से जुखाम पर काफी असर होगा। अपनी चाय में अदरक, तुलसी, काली मिर्च मिलाकर चाय का सेवन कीजिए। इन तीनों तत्वों के सेवन से खांसी जुखाम में काफी राहत मिलती है। आंवला में प्रचुर मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है जो खून के संचार को बेहतर करता है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स भी होते हैं जो आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता में इजाफा करता है। अदरक के रस में तुलसी मिलाएं और इसका सेवन करें। इसमें शहद भी मिलाया जा सकता है। अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और उसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं। इसका सेवन करें। जुखाम और खांसी से आराम मिलेगा। अदरक को छोटे टुकड़ों में काटें और उसमें नमक मिलाएं। इसे खा लें। इसके रस से आपका गला खुल जाएगा और नमक से कीटाणु मर जाएंगे। लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में खराब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। अगर खांसी के साथ बलगम भी है तो आधा चम्मच काली मिर्च को देसी घी के साथ मिलाकर खाएं। आराम मिलेगा। सूप, चाय, गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी, मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। धन्यवाद।